क्या आपने दमन के अंदर ऐसा कोई क्लब देखा है जो एवरी ईयर आपको नाइन रूम्स फ्री देता है साथ ही साथ 365 डेज ऑल फ्री फॉर यूज सारे मेंबर्स के लिए देता है एंड ये ही नहीं एट द एंड ऑफ 21 इयर्स जो पैसा आपने क्लब में लगाया है वो ट्रिपल करके देता है नहीं देखा ना तो स्वागत है आप सबका दमन के अंदर एटलांस क्लब में ये जो आप देख रहे हैं इस एरिया में पूरा एटलांस क्लब आ रहा है पांच एकड़ की पूरी जमीन है और जिस आपको Only only 2, 41, में मिल जाता है and 21 years तक के लिए अवेलेबल कुछ एम्यूनिटीज की जैसे कि स्विमिंग पूल वाटर पार्क प्ले ग्राउंड सारी फिफ्टी वन प्लसिटीज आपको मिल जाती है तीन सौ पैसठ दिन मेंबर्स के लिए फ्री है और बहुत सारी फैसिलिटीज है लेकिन एक रील के माध्यम में सब कुछ नहीं बता सकती दमन से सिर्फ फाइव

મહત્વનું છે કે બાળકો પોતાના પરિવાર તથા મિત્રો સાથે મેળામાં પ્રવાસે તથા વોટર પાર્ક નેચર પાર્કમાં જતા હોય છે તો અમારી અમારીએ ન્યુઝ ચેનલ સુરતની ટીમ દ્વારા રોડ એરપોર્ટ ની સામે આવેલ સાયલેન્ટ કૃષ્ણા નેચર પાર્ક ની મુલાકાત લેવામાં આવી હતી તો કૃષ્ણા નેચર પાર્ક ના મેનેજર સાથે વાત કરતા તેઓએ જણાવ્યું કે કૃષ્ણા નેચર પાર્ક માં બાળકો વેકેશન ની મજા માણવા માટે ખાસ ડેસ્ટિનેશન છે કૃષ્ણા નેચર પાર્ક માં ખાસ વિદેશી બર્ડ અને એનિમલ ને જોવા અને તેમને વિશે જાણવાનો મોકો મળશે તો સાથે સાથે બર્ડ અને એનિમલ સાથે ફોટા પડાવવાનો પણ મોકો મળશે તો અવનવી ફિશ ના એક્વેરિયમ પણ બનાવવામાં આવ્યા છે જે લોકોમાં આકર્ષણનું કેન્દ્ર છે

ये एक्वेरियम देख के फिर वो बर्ड वाले में जाएंगे और कुछ आ, ये कौन सा पार्क है कहाँ ये कृष्णा पार्क है और शायद डुमस रोड पे है आ, हमने गूगल पे सर्च किया था तो मैप में देख के हम आए हैं और हम बहुत दूर से आए हैं लगभग यहाँ से सिक्सटी टू सेवेंटी किलोमीटर दूर है हमारा विलेज है हमारा बारडोली से एक दूर महुआ तालुका है उसमें गोपला विलेज करके है वहाँ से हम आए हैं क्योंकि बच्चे छोटे छोटे हैं तो उनको थोड़ा नॉलेज भी मिल सके ये फिश के बारे में तो बहुत अच्छा हमें लगा मेंटेन भी बहुत अच्छा कर रखा है उन्होंने अपने दोस्तों को फ्रेंड को क्या बोलेंगे यहाँ हाँ हम अगर वो परवानगी देंगे तो हम थोड़ा सा फोटो भी क्लिक करेंगे और उसको फेसबुक पे अपलोड करेंगे और हमारे जैसे छोटे छोटे बच्चे वाले जो भी फ्रेंड्स हैं उनको हम आ, कहेंगे कि ये बहुत ही अच्छा है मतलब नॉलेजेबल है बच्चों को अच्छा लगा उना वेकेशन चाली रही है तर बा अः अवनवी जो मेलाओ हो જે વોટર પાર્ક હોય છે કાં તો જે નેચર પાર્ક હોય છે તેમાં ફરવા જતા હોય છે તો સુરતમાં આજે આપણે એવી ખાસ જગ્યા છે કે જ્યાં બાળકોને અહીં જે નેચર પાર્ક છે તેમાં ખૂબ જ મજા આવશે તો એ જે ડુમસ રોડ ખાતે એરપોર્ટ ની સામે જે સાયલેન્ટ ઝોન છે કે કૃષ્ણા પાર્ક કરીને જે નેચર પાર્ક છે ત્યાં જે આપણે અહીં ઉપસ્થિત છે ત્યાં એના વિશે આપણે જાણકારી મેળવીશું કે અહીં કયા કયા બર્ડ્સ છે એનિમલ્સ છે અને બાળકોને અહીં આવીને શું ખાસ જોવા મળશે હજી આપણે ઓકે मेरा नाम नीतीश कुमार होगा मैं कृष्णा नेचर पार्क है है तो मेरा यहां है। का एक तो हूँ यहाँ पे कामना जी यहाँ पे कौन कौन से बर्ड्स है कहाँ कहाँ जी यहाँ पे छोटे जितना मतलब जितने छोटे से छोटे जैसे हमारे पास छोटे बर्ड में लॉ बर्ड है बजरी है और बड़े पैरट में है मकाओ जो ब्लू एंड गोल्ड मकाओ बोलते हैं उसको स्कारलेट मकाओ भी बोलते हैं और यहाँ पे वर्ल्ड का सबसे जो बर्ड होता है उसकी जिसको सामरूक बोलते हैं वो हमारे पास ये भी अवेलेबल है और आप वर्ल्ड का सबसे स्मोलिस्ट मंकी भी देख सकते हैं हमारे पास जिस मंकी को बोलते हैं मार्मोसेट मंकी तो हम लोग अभी बाद में उसको देखेंगे ये सब यहाँ कौन कौन से देश जी ये मकाओ जितने सारे ये सभी मकाओ है सभी साउथ अमेरिका के है और इसका लाइफ स्पेन होता है

ये सभी है पे ग्रीन है तो हम लोग ने इसको बचपन से ही इसको हम लोग ने हैंड फीडिंग कराना मतलब स्टार्ट किया था इसलिए बड़े होने के के बाद भी करने के लिए आ सकते हैं तो आते हैं तो ये बाइट नहीं करते हैं नहीं डरते भी नहीं है ये, ये साउथ अमेरिका की प्रजाती है ऊपर वाले ब्लु, जो ब्लू क्रॉन कनूर है वो अर्जेंटीना की प्रजाती है आज कृष्णा नेचर पार्क में ग्रीन इगवाना पंच है तो विषय जानकारी मिल सके जी ये क्या है? जो, ये जो लीजा टाइप का दिख रहा है ग्रीन इग्वाना इसको बोलते हैं और ये साउथ अमेरिका की प्रजाति है और इसका मैक्सिमम हाइट फोर एंड फाइव मतलब फाइव फीट के करीब हो सकता है और ये ऐसे प्रजाति है जो शाग भाजी खाते हैं प्योर वेजिटेरियन होते हैं यस और इसके साथ यहाँ पे फोटोग्राफी भी करा सकते हैं तो ये, ये किसी को काटता वगैरह उसको मतलब हम लोग जब ये बेबीज होते हैं तो उसको हम लोग शुरू से ही हैंड कर देते हैं इसको हाथ में लेना स्टार्ट कर देते हैं तो ये काटना है कुछ करना, ये करना ये है हार्म करना है भूल जाते हैं इसलिए बड़े होने के बाद भी अच्छे से ये इसको हम लोग ऐसे पेट कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं इसकी और भी यहाँ पे प्रजाति है कि सिर्फ यही जी ग्रीन इगुआना की एक और हमारे पास प्रजाति है उसको बोलते हैं अल्बिनो इगुआना हमारे पास एक भी और भी प्रजाति है जिसको बोलते हैं बियर्डेड ड्रैगन तो हम लोग कृष्णा नेचर पार्क जी थी थी, आज तो में जो सको जी जी, बर्ड और एनिमल ते ने आप उपस्थित तो एनिमलिंग होता है बड़ा? जी हमारे पास जितने सारे छोटे पेरेट आते हैं बेबीज उसको पहले तो हम लोग फर्स्ट एड स्टार्ट करते हैं क्योंकि वो पहले खुद से वो खाना नहीं जानते पाउडर हम लोग उसको इसको प्यार करते हैं कार्गे बिना फीडिंग कराते हैं तो फेवरेट ट्रीट देते हैं तो ये वाले जो एरिया दिख रहा है ये सभी बर्ड ट्रेनिंग एरिया है ये वाले एरिया जितने सारे पैरोट है छोटे पैरोट मकाऊ हो गए ये सभी हम लोग इसको ट्रेनिंग करते हैं उसका पेट नेम रखते हैं उसको बार बार बुलाते हैं उसको उसका नाम रखते हैं ऐसा हम लोग ये इस एरिया में कितने टाइम में उनकी ट्रेनिंग कुछ मैक्सिमम वन ईयर अच्छे से ट्रेनिंग प्रॉपर अच्छे से ट्रेनिंग करने में लग जाते हैं

एक्वेरियम बर्ड्स सेक्शन और हॉर्स का स्टार्ट फार्म वहाँ पे हॉर्सेज है जो कि वहाँ पे तीन से चार प्रजाति के हॉर्सेज हैं काठेबारी मारवाड़ी पोनी वहाँ पे आप देख सकते हैं और एक्वेरियम देख सकते हैं इस टिकट में और बर्ड्स देख सकते हैं जितने सारे बर्ड्स हैं हमारे पास और अगर फोटोग्राफी कराना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से टिकट लगते हैं जैसे कि यहाँ पे टू हंड्रेड फैमिली के साथ होता है बर्ड्स के साथ फोटो रेबिट कैट डॉग है सभी के साथ अगर कराते हैं तो पर पर्सन वन हंड्रेड रुपीज लगता है और वीकेंड में प्राइस रहता है टू फिफ्टी अडल्ट का रहता है और टू हंड्रेड चाइल्ड का रहता है और सीनियर सिटीजन का टू हंड्रेड रहता है जिसमें तीन से जो छोटे बच्चे रहते हैं उनका फ्री रहता है रहती रहती जी बिल्कुल भी ये यहाँ पे ऐसे जो बर्थ बर्थडे सेलिब्रेशन भी होता है जो हमारा अंदर में पड़ता है बर्थडे सेलिब्रेशन वहाँ पे आप टू थाउजेंट आप फी देकर आप डेट का मतलब डेट देकर आप वहाँ पे आप बर्थ सेलिब्रेशन आप कर सकते हैं बर्ड के कटिंग करने के समय वहाँ पे नॉर्मल जो जो डेकोरेशन होता है वो हम लोग इंक्लूड करते हैं आ, वहाँ पे जिस समय बर्ड मतलब बर्थडे की कटिंग होता है उस समय हमारे पैरोट आते हैं वहाँ पे तो और भी वहाँ पे अच्छा एक्सपीरियंस करने को मिलता है देखने को मिलता है नया नया जी अभी जो मैनेजर थे वो थे वो पाते थे जाना मरी कि अभी जो विदेशी बर्ड एंड एन एनिमल्स ने साथे फिश एक्वेरियम पंचे जेनी पर मजा मारी सकाजे તો ખાસ અહીં હોર્સ પણ છે જે અલગ અલગ પ્રજાતિના હોર્સ છે જે પણ અહીં બહુ ખાસ છે તો અહીં બર્થડે સેલિબ્રેશન ફેમિલી પાર્ટી માટેનું પણ ખાસ અહીં એરિયા બનાવવામાં આવ્યો છે જેમાં ખાસ બર્થડે સેલિબ્રેશનમાં અહીં પેરોટની સાથે બર્થડે કેક કટિંગ કરવાનો પણ એક સારો મોકો મળે છે એના માટેનું પણ સારું એવું અહીંના સ્ટાફ દ્વારા આયોજન કરવામાં આવે છે જેથી સુરત સહિત અન્ય શહેરોના પણ લોકોને ખાસ અહીં એકવાર ક્રિષ્ના પાર્કની વિઝિટ કરવા માટે ખાસ એકવાર અહીં આવો અને અહીં પાર્ક પાર્કની વિઝિટ કરો કેમેરામેન યાસીન મેમન સાથે રશ્મિ રાણા બીતીએસ મજૂર